আসানসোল দুর্গাপুর পুলিশ কমিশনারেট স্কুল পড়ুয়াদের নিয়ে যাওয়া পুলকার সম্পর্কে বিশেষ প্রচার অভিযান চালাচ্ছে যাতে শিশুদের নিরাপত্তা নিশ্চিত করা যায় বুধবার আসানসোলের একটি বেসরকারি স্কুলে এমনই একটি সচেতনতামূলক প্রচার চালানো হয় এই উপলক্ষে হওয়া এক অনুষ্ঠানে আসানসোল দুর্গাপুর পুলিশ কমিশনারেটের ডিসিপি ট্রাফিক টিভিজি সতীশ এসিপি ট্রাফিক বিশ্বজিৎ সাহা ও আসানসোল উত্তর ট্রাফিক গার্ড ওসি মহক আশরাফুল ছিলেন এর পাশাপাশি ওই বেসরকারি স্কুলের প্রিন্সিপাল শিক্ষক পড়ুয়া অভিভাবক এবং পুলকার চালকরা উপস্থিত ছিলেন এই ডিসিপি ট্রাফিক পিভিজি সতীশ জানিয়েছেন দুই সালের একত্রিশ জানুয়ারির মধ্যে সমস্ত পুলকারে বাণিজ্যিক নম্বর প্লেট থাকা বাধ্যতামূলক করা হয়েছে এর পাশাপাশি জেলা প্রশাসনের সাথে সমন্বয় করে পুলিশ কমিশনারের প্রতিটি স্কুলে একটি রোড সেফটি বা নিরাপত্তা বিভাগ খোলা হবে যারা পর্যবেক্ষণ করবে যে পুলকার চালু করা গাড়ি চালানোর সময় সমস্ত সরকারি নিয়ম মেনে চলছে কিনা ডিসিপি ট্রাফিক এদিন স্পষ্টভাবে জানিয়েছেন একত্রিশ জানুয়ারির পরে যেসব পুলকারের বাণিজ্যিক নম্বর প্লেট থাকবে না বা পুলকার পশ্চিমবঙ্গ সরকারের পরামর্শ ও নির্দেশ মেনে চলবে না তাদের বিরুদ্ধে আইন অনুযায়ী ব্যবস্থা নেওয়া হবে जाओ जगे तो पुलका के लिए इतना सचेतन किया गया अभी तक क्या रिजल्ट मिला अभी तक स्कूल कार्स में अभी तक हम एनफोर्समेंट से ज़्यादा अवेयरनेस के ऊपर फोकस कर रहे हैं जैसे मैंने बताया जनवरी थर्टी फर्स्ट का हमने टारगेट रखा है जनवरी थर्टी फर्स्ट अगर उससे पहले फूल कार्स को लेकर कमर्शियल नंबर प्लेट में कन्वर्ट नहीं किया जाता है और स्पीड लिमिटिंग डिवाइस और सीट बेल्ट वगैरह अगर नहीं लगाया जाता है तब हम स्कूल कार्स को और अलाव नहीं कर पाए अभी तो स्कूल की छुट्टी का भी समय हो गया है और इसके अलावा हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर उनके सहयोग से हर स्कूल में एक स्कूल रोड सेफ्टी कमेटी बनाया जा रहा है जिसके माध्यम से ये पूल कार्स और स्कूल बसेज उनका उनके ऊपर नज़र रखा जाएगा और अगर कोई पूल कार जो नियम है वो मान के नहीं चलता है तो उनको उस पर एक्शन लिया जाएगा फिर क्या डेट बढ़ाया जाएगा कि वही इकतीस तारीख ही रहेगा डेट नहीं इकतीस तारीख ही डेट रहेगा और कोई बढ़ाने का वो नहीं है बिकॉज ये जो एडवाइजरी मिला है ये पिछले साल का मिला है ठीक है तो इसीलिए हम दोबारा आप लोगों के तरफ से माध्यम से अपील करना चाहते हैं जो भी पूल का ड्राइवर्स है आप अपना नंबर को कमर्शियल नंबर प्लेट में कन्वर्ट कीजिए उसके बाद जितना भी जो स्पीड लिमिटिंग डिवाइस वगैरह आप एडवाइजरी को एक बार गूगल करके देख लीजिए वेस्ट बंगाल ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट एडवाइजरी ऑन पूल कार उसमें जितना भी एडवाइजरी है आपका जो नियम पालन करने के लिए बोला गया है पूल कार्स के ओनर्स को हम अपील कर रहे हैं आप उसको फॉलो कीजिए अदरवाइज़ जो कानून के मुताबिक हमको एक्शन लेना पड़ेगा